अस्सलाम वालेकुम फजान भाई, ये चेक कर लें, ये पट्ठे हैं 6 मंथ के। जो भी पसंद, और भी हैं 2-3 पट्ठे। तो ये वैसे ही मैं वीडियो बनवा रहा हूँ, इस एज में है, 6 मंथ की एज में ये पट्ठे हैं। तो कोई इनमें से जो पसंद आएगा वो ले लीजिएगा आप, ठीक है। 2 ले लेना, चाहे 1 ले लेना, ठीक हो गया। फ्रेश पट्ठे हैं ये, अभी ब्रीड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मैंने फीमेलों से अलहदा रखे हुए हैं।